भाषा की रात। बजट के अंधेरे में नींद का सविनय अवज्ञा आंदोलन चल रहा है। नारों के पीछे चीजों का नाटक बनाती हुई भीड़ में किसी बेशौर आदमी का बेरंग पुतला चिट-चिट चल रहा है। उसकी राख फुटपाथ पर पड़े भिखारी के खाली कटोरे में गिर रही है। धुएं से ढके हुए आसमान के नीचे लगता है कि हर चीज झूठ है। देश, आजादी और प्यार। सिर्फ नफरत सही है। नफरत सही है। इस शहर में या उस शहर में, यानी कि मेरे या तुम्हारे शहर में चंद चालाक लोगों ने, जिनकी नरभक्षी जीभ ने पसीने का स्वाद चख लिया है, वह इसके लिए भूख की जगह भाषा को रख दिया है। उन्हें मालूम है कि भूख से भागा हुआ आदमी भाषा की ओर जाएगा। उन्होंने समझ लिया है कि एक भुक्कड़ जब गुस्सा करेगा अपनी ही उंगलियां चबाएगा। और अब वे लौटा रहे हैं उपाधियां और अलंकार। उत्तेजित भीड़ का कवच धारण करने के लिए उनकी बनियानों के नीचे छिपी हुई खूनी कटार एक बार फिर परोपकारी कलम में तब्दील हो गई है। और लोग लिपियों के अंधे कोहराम में देखते ही देखते एक परिचित चेहरा किसी तत्सम शब्द की तरह अपरिचित हो गया है। एक तारा टूटा है उत्तर से दक्षिण की ओर। रोशनी की भागती हुई गूंज के सिरे से छूट कर गिरा है। लुंड मुंड चीखता हुआ आसमान जैसे आत्महत्या की कोशिश करता हुआ आदमी रस्सी टूटने से जमीन पर गिरा है। शहर दूसरे शहर की अफवाहों से घिरा है। बख्तर बंद गाड़ियों का दस्ता तुम्हारी बगल से अभी अभी गुजरा है। 3 मुँह वाली एक खौफनाक परछाई तुम्हारे सामने टांगे पसार कर बेझिझक लेट गई है। यह भाषा की रात, नंगी और ठंडी और काली, 3 मुँह वाली यह भाषा की रात है। तुम्हारी ऊब का चेहरा पहनकर हत्यारों ने फिर उसी जुबान में बोलना शुरू किया है जिसमें तुम्हारे बचपन की लोरियों की गंध है और जो तुम्हें बेहद पसंद है। उनके भीतर लाल फीतों वाली मौका परस्त बोनी भलमन साहत दोबारा जगी है और सहसा उनकी सहानुभूति तुम्हारे पसीने की बदबू से मेल खाने लगी है। यानी कि उन्होंने मान लिया है कि जो बीमार है उसे रोशनी में नंगा होने का पूरा अधिकार है। उन्होंने सुरक्षित कर दिए हैं तुम्हारे संतोष के लिए पड़ोसी देशों की भुखमरी के किस्से, तुम्हारे गुस्से के लिए अखबार का 8वां कॉलम और तुम्हारी ऊब के लिए वैष्णव जंतु तेणे कहिए की नमकीन धुन। गरज यह है कि तुम्हें पूरा जाम करने का पूरा इंतजाम है। जहां चीजें तुम्हारे शिनाख्त के अभाव में अपनी असलियत खो रही हैं, वहां मादरी जुबान में देश का चमकता हुआ नाम है। लेकिन तुम अपने आप में डूबे हुए चुपचाप खड़े हो, किताब में छपे पेड़ की तरह, मौसम से बेखबर। और मैं तुम्हें वक्त में वापस खींच लाने की कोशिश में लगा हूं। नहीं, मुझे इस तरह डबडबाई हुई आंखों से मत घूरो। मैं तुम्हारे ही कुनबे का आदमी हूं, शरीफ हूं, सगा हूं। फिलहाल तुम्हें गलत जगह डालने का मेरा कोई इरादा नहीं है, मगर साथ ही यह भी साफ कर दूं कि मेरा साहस राशन कार्ड में लिखे एक फालतू नाम की दलील से ज्यादा नहीं है। हाँ, मैं भी भयभीत हूं। व्यवस्था की खोह में हर तरफ बूढ़े और रक्त लोलुप मसालजी घूम रहे हैं। इतिहास की ताजगी बनाए रखने के लिए नौजवान और सफल मौतों की टोह में उन्हें हमारी तलाश है। उन्होंने जलते हुए आदमी को झंडे की तरह उठा लिया है और उसे हमारे चेहरों पर गाड़ना चाहते हैं। उन्हें हमारी तलाश। जमीन की जली हुई जिल्द पर खड़ा रोशनी सूंघने वाले जासूस कुत्तों का खतरनाक झुंड उसके इशारों का इंतजार कर रहा है। हर तरफ जागते रहो के करिश्मे गश्त कर रहे हैं। कल तक मुंह में जीभ डालकर बोलने वाला प्यारा पड़ोसी आज देशी दांतों की दोस्ती से डर रहा है। यह भाषा की रात है। चीजें या तो झुक रही हैं या पीछे हट रही हैं। भाषा और भाषा के बीच की दरार में उत्तर और दक्षिण की तरफ फन पटकता हुआ एक 2 मुहा विषधर रंग रहा है। रोजी के नाम पर, रोटी के नाम पर जगह जगह जहर फेंक रहा है। और वह देखो कि है प्रांतीयता का चेहरा लगाए हुए कोई घुसपैठिया है। और वह देखो वहां वे तैश भरे चेहरे,
वे मेरे देश के हम उम्र नौजवान, जिनकी आंखों में रोजगार दफ्तर की नौन छही ईंटों का अक्स झिलमिला रहा है। वे मेरे दोस्त किस तेजी से तोड़ना चाहते हैं भाषा का भ्रम, लेकिन रेल का डब्बा टूट रहा है। वे हाँफती हुई जंगली नदी के दहाने पर पहुंच गए हैं, जहां से बैलों के भित्ति चित्रों वाली पाषाण कालीन गुफा शुरू होती है। और शहर, अपनी भूल चूक का अता पता पूछने वाला शहर, बहुत पीछे छूट रहा है, दूर, बहुत दूर, जहां आसमान अपने बौने हाथों से हिंदुस्तान की जमीन को नंगा कर रहा है। एक विदेशी मुद्रा वाला अवैतनिक दुभाषिया खिलखिला रहा है। और वह देखो, वह निहाल तेंदुमल कैसा मगन है, हुजुर हुजुर हंस रहा है। भाड़े की भीड़ के अंधे जुनून पर उसे कतई ऐतराज नहीं है। उसका कहना है कि लाभ और शुभ के बीच सिंदूर तो है, मगर लाज नहीं है। यह सारी अवहेलना, यह सारा जोश, यह सारी ऊब, यह सारा रोष उसके लिए केवल तमाशा है। बिना किसी क्षोभ के उसने अपने तख्तियों के अक्षर बदल दिए हैं, क्योंकि बनिया की भाषा तो सहमति की भाषा है। देश डूबता है तो डूबे, लोग ऊबते हैं तो ऊबे, जनता लट्टू हो चाहे तटस्थ रहे, बहरहाल वह सिर्फ यह चाहता है कि उसका स्वस्तिक स्वस्थ रहे। ओ भाषावार हमलों से हलकान मेरे भाई, क्या तुम्हें अब भी उसी का भरोसा है जिसके अधिकार में हमारी लिट्टी है, चावल है, इडली है, डोसा है? हाय, जो असली कसाई है, उसकी निगाह में तुम्हारा यह तमिल दुख मेरी इस भोजपुरी पीड़ा का भाई है। भाषा उस तिकड़मी दरिंदे का कौर है जो सड़क पर और है, संसद में और है। इसलिए बाहर आ, संसद के अंधेरे से निकलकर भाषा ठीक करने से पहले आदमी को ठीक कर। आ, अपने 14 मुंह से बोलता हुआ आ। ओ देश के पोर पोर में दुखते हुए गूंगे जनून, क्रोध की अकेली मुद्रा में उफनते हुए सात्विक खून। आह, बाहर आ, मैं एक अदना कवि, तेरी भाषा का मोहताज, मुझे अपनी बोली में शरीक कर। चीख, अपने होने की पीड़ा से चीख। लीक तोड़, अब और तरह मत दे। साफ साफ कह दे, भूख जो कल तक रोशनी थी, आज नींद से पहले का जागरण है। सुविधा परक लोगों के ऊसर दिमाग में थूहर की तरह उगी हुई राजनीति। शब्दों से बाहर का व्याकरण है। साफ साफ कह दे कि यह सिर्फ सरकारी हुई आत्मीयता है कि भूखा रहकर भी आदमी अपने हिस्से का आकाश मुस्कुराते हुए ढोता है, अपने देश की मिट्टी को आंख की पुतली समझता है। वरना रोटी के टुकड़े पर किसी भी भाषा में देश का नाम लिखकर खिला देने से कोई देशभक्त नहीं होता है। धोखे।